ऑक्सवे ऑफ कराची के सामने जंगल ही जंगल है, जहाँ देख ले दरख्ते ही दरख्ते हैं। जहाँ तक आंख जाती है तो दरख्ते ही दरख्ते हैं। और ये सारे बंगलोज जो है ऑक्सवे समंदर के सामने है, जो किराए पे दस्तयाब है। These bungalows are available for rent. सीवी कराची के सामने जो बंगलोज बनाए हुए हैं, दिस आर अवेलेबल फॉर रेंट। और यहाँ इनके सामने जंगल ही जंगल है, जहाँ तक आंख जाती है तो जंगल ही जंगल है। आगे जाने का रास्ता ही नहीं है। और आगे पानी भी है। वो ये क्या उड़ गया, मुझे डरा दिया ये परिंदा। चले आगे चलते हैं। और यहाँ भी पानी ही पानी है इस जंगल में। हो आगे रास्ता ही नहीं है, पानी है सारे। ओ एक सफ़ेद परिंदा वहाँ बैठा हुआ है। जूम कर लो, आप लोगों को दिखा दूँ। ये एक सफ़ेद परिंदा यहाँ बैठा हुआ है। पता नहीं कौन सा परिंदा है। यहाँ पानी है और दलदल है, दलदल और पानी। यहाँ ये दलदल है, फिर आगे पानी है। इससे आगे कोई नहीं जा सकते। दलदल में कौन जा सकते है। चलो कुछ आगे चलते, जहाँ तक जा सकते कि यहाँ जो है ओहो, इससे आगे तो पाँव जो है घुस रहे यहाँ। इससे आगे नहीं जा सकते, दलदल है। ओ परिंदे भी उड़ गया, हमें देखे वो परिंदे भी उड़ गए। ना जाने किसने क्या कहा कि परिंदों ने उड़ान भर ली। या मुझे ये याद आया, किसी ने क्या खूब कहा कि ना जाने किसने क्या कहा कि परिंदों ने उड़ान भर ली। ओ और भी परिंदे देख ले, उड़ान भर ली। चलो वापिस चलते हैं।